एक फूल ही तो है जो अपनी एक दिन की ज़िंदगी में भी 100 रंग भर देता है। मुरझाने के डर से उसका खिलना नहीं रुकता, कांटों से घिरे रहने को वह अपनी मुश्किल नहीं समझता। खिलना उसका स्वभाव है, वह अपने स्वभाव से कभी समझौता नहीं करता। प्रकृति की हर परिस्थिति को पार कर दूसरों को अपनी खुशबू से महका देता है। एक फूल ही तो है जो हर दिन अपनी खूबसूरती की मुस्कुराहट लेकर हमें कुछ अनमोल सिखा जाता है।